अहले ईमानों पर वो जुल्म तशद्दुद करते थे, शहर अरब में रहते थे, बुत की इबादत करते थे। अहले ईमानों पर वो जुल्म तशद्दुद करते थे, शहर अरब में रहते थे, बुत की इबादत करते थे। अहले कुफर को मक्का से भागने का रास्ता न मिला, चारों तरफ जब गूंज उठा ला इला